साल 1963 में बनी एक ऐसी कार जिसका मकसद था फरारी को टक्कर देना। जी हाँ, इसका नाम था लैम्बोर्गिनी, जो आज भी सुपर कार्स लवर्स की पहली पसंद बनी हुई है। लैम्बोर्गिनी सिर्फ एक कार नहीं बनाती बल्कि इमोशंस बनाती है, और आज भी ये सिर्फ एक कार नहीं बल्कि 750 हॉर्स पावर वाला एक राक्षस है। 0 से 100 की स्पीड केवल 2.9 सेकंड में और टॉप स्पीड 300 किलोमीटर पर आवर। इसका डिजाइन ऐसा है जिसे देखकर सड़कों पर भीड़ जमा हो जाती है, और इसके साउंड ऐसे हैं जैसे सड़कों पर तूफान उतर आया हो। लैम्बोर्गिनी उनके लिए है जो सिर्फ सपने नहीं देखते बल्कि सपनों को सच करके भी दिखाते हैं। तो बताइए, क्या लैम्बोर्गिनी आपकी भी ड्रीम कार है?